ये जी हमारा पूरा आधा किलो है ना मेरा, पूरा आधा किलो है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद खुबाib और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दरागरबाज। अभी हम जा रहे हैं बाज़ार की तरफ। बाज़ार में कुछ खाने पीने के लिए। तो बारिश हो रही है, मौसम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ठंडा है, बहुत ही मज़ेदार मौसम है। चलते हैं बाज़ार में। आप मेरे पीछे देख सकते हैं लाइटनिंग हो रही है, लेकिन अभी नज़र नहीं आएगी। ये तो अभी ठंडी ठंडी हवा में खूब लग रही है। ये जी हम गुजर तिक्का शॉप पे पहुंच चुके हैं। सबसे पहले हाथ मुंह से हमने चिकन मंगवाया है, वो भी कितना, पूरा आधा किलो। आज हम चिकन तोड़ेंगे सही मज़े से। हमारे साथ बारिश भी हो रही है, आपको पता है? आपको नहीं पता होगा ना। आज सही चिकन भी है और बारिश भी है। ये जी हमारा पूरा आधा किलो है ना मेरा, पूरा आधा किलो है। चलेंगे अभी टेस्ट करते हैं, लगती तो मज़ेदार ही है। रायता और सलाद भी साथ में है। अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह खाना खा लिया है, अभी चलते हैं बाज़ार साइड। ये मसरूफ़ हैं कारीगर जी अपने टेस्ट देने में। हाँ असा रोटी खा दी है, बारिश नहीं आई। रोटी खा जैसे निकल देगा वो बारिश आती है। बारिश ये जी खंबा लगा हुआ है पुलदार में। ये जी पुलदार का खंबा। जी तो फाइनली उठ चुके हैं, नाश्ता वगैरह कर लिया, तैयारी कर ली है। अभी बाज़ार में कुछ काम है तो चलो चलते हैं। कहाँ? बाज़ार।
अल्हम्दुलिल्लाह बाज़ार पहुँच गए हैं, अभी सामान लेते हैं। ये तो बाज़ार से कुछ सामान ले लिया, अभी बाइक का कुछ काम है, तो मोटरसाइकिल का छोटा सा काम था वो हो गया। अभी चलते हैं एकेडमी, तो अभी एकेडमी से हो जाए। ये प्रिंटर ख़राब था, प्रिंटर बनवाना है, अभी बाज़ार चल रहा हूँ ताकि इसको आज ठीक कराते हैं। प्रिंटर को प्रिंट का मसला कर रहा है यहाँ पे जी। प्रिंटर मैंने दे दिया है, शाम का टाइम मिला है, फिर लेने आएंगे शाम को ही जी। तो अभी सामान उठा लिया है, बाइक की बनाते हैं। मीटर की लाइट हो गई थी ख़राब, तो नई अभी बाज़ार से लाया था, तो इसको बनाते जी। तो मैं अभी हॉस्पिटल से खुलाई कमेटी जा रहा हूँ, थोड़ा सा काम है, चल के उधर ही। मैंने अकेडमी के लिए लेनी थी सर्फ मस्जिद के लिए, तो शॉप पे आ चुका हूँ। पसंद करते हैं, उसके बाद फिर रेट भी तय करते हैं और जल्दी जल्दी चल रहे हैं नमाज के लिए। जी तो सब मैंने ख़रीद ली है, अभी जाना है एकेडमी। लेट काफ़ी हो गया, नमाज भी पढ़नी थी, और प्रिंटर सुबह दिया था, आपको याद होगा, वो भी खाना था अभी ना जी। तो प्रिंटर नहीं मिला अभी, उससे पता किया है ख़राब है, वो कह रहा है अभी नहीं बना। तो चलते हैं अभी एकेडमी में, बस उधर ही मिलते हैं। जी तो एकेडमी में थी मसरूफियात काम की ज़्यादा, तो रात को घर आके सो गया था, लेट आया था काफ़ी। तो इंशाल्लाह मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, मज़ेदार एंजॉय के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। मेरे साथ जुड़े रहिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।